हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं जो कि पीसी बिल्ड। और ये हमारी सीरीज जो चल रही है पीसी बिल्ड की, उसमें एक नया वीडियो हम डालने वाले हैं। तो अब आपको ये ऐसे इंटरेस्टेड है पीसी बिल्ड वीडियो में, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाद में बेल नोटिफिकेशन है वो भी दबाएं, क्योंकि मैं अब ये पीसी बिल्ड की सीरीज हमारी चल रही है तो बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं। तो आप इंटरेस्टेड है तो आप मेरे इसके ऊपर ऐसे ही कंटेंट आते रहते हैं। तो आज हम एक पीसी बिल्ड बना रहे हैं जो कि है इंटेल के ऊपर, इसमें ग्राफिक। तो हमारे चलते हैं, हमारा पीसी बिल्ड शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले जो पार्ट है हमारा वो है इंटेल का प्रोसेसर है जो कि i3 है एफ तो इंटेल i3 900 के करीब है। उसमें 4 कोर के है, उसकी बेस 54.2 है और ये 65 TDP के ऊपर आता है। इसकी कीमत अराउंड 6000 के करीब है, 6-6.5 के करीब। ये अच्छा प्रोसेसर है मेरे हिसाब से गेमिंग, आप इंटेल के साथ गेमिंग करना चाहते हैं तो। उसके बाद है हमारा दूसरा पार्ट है जो कि है हमारा मदरबोर्ड, जो कि है एक आने वाला H310M। इसके अंदर बेसिक फंक्शन है जैसे M.2 HDMI पोर्ट और ये ग्राफिक कार्ड का भी स्लॉट दिया हुआ। ये शायद 32 GB तक रैम सपोर्ट करती है और इसमें 2600 मेगाहर्ट्ज़ की रैम सपोर्ट करते हैं। ये मतलब बेसिक एंट्री लेवल का मदरबोर्ड है। तो आप ये अभी कम बजट में बनाना चाहते हैं तो इस मदरबोर्ड के साथ आप बना सकते हैं। और ये जो प्रोसेसर है वो भी काफ़ी कम प्राइस में आ रहा है। और इन सब की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अमेज़ोन की दे दूँगा, वहाँ जाकर आप एक बार चेक कर लीजिएगा कि कोविड की वजह से कोई पार्ट अवेलेबल होता है, कोई अवेलेबल नहीं होता है। तो हम ये जो बता रहे हैं इसके अंदर HDMI ग्राफिक कार्ड ये सब मतलब एंट्री लेवल का मदरबोर्ड है। तो आपको अभी स्टार्टिंग करनी है गेमिंग, तब यहाँ से इस मदरबोर्ड के साथ आप कर सकते हैं। इसमें मैक्स 32 GB तक के रैम सपोर्टेड है। तो हमारा दूसरा पार्ट है क्योंकि हम देख करते हैं वो है हमारा रैम, क्योंकि इसमें हमने यूज़ किया HyperX की रैम जो कि 2600 मेगाहर्ट्ज़ वाली है। और ये मदरबोर्ड का प्राइस करीब 5000 के करीब है, मतलब अभी के कोविड की वजह से ज़्यादा हो गया। और जो रैम है उसके भी प्राइस, ये रैम है वो 2400 मेगाहर्ट्ज़ वाली हमने ली है, क्योंकि 2400 मेगाहर्ट्ज़ वाली इसके प्राइस करीब 2800 रुपये है। और ये अमेजोन पे अवेलेबल है, क्योंकि कोर्सेर की कभी कभी अवेलेबल होती है, नहीं होती है तो HyperX, क्योंकि इसे भी आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं। तो ये ओवरक्लॉक होने के बाद तो ज़्यादा बूस्ट हो जाएगी, अब ये रैम भी ले सकते हो। तो हमारा नेक्स्ट जो इस बिट में हम यूज़ करने वाले हैं वो है हार्ड डिस्क, क्योंकि 1 TB की हार्ड डिस्क लेने वाले हैं जो कि 7200 RPM पर रन करने वाली है। और रैम का प्राइस ये हार्ड डिस्क करीब 3000 के करीब आ जाएंगी। मतलब ऑनलाइन में ज़्यादा प्राइस होते हैं, तो आप ऑफलाइन मार्केट में एक बार जाके पार्ट्स पूछ लीजिए कि ऑफलाइन में आपको कम दाम में भी मिल रहे होते हो। तो वो जो हार्ड डिस्क है वो हमने यूज़ की है सेगिट की बेहागुडा, जो कि 7200 RPM पे रन करती है। मतलब ये अच्छी है हार्ड डिस्क, 1 TB की है। जो आप इसमें आप अभी आपके पास ज़्यादा बजट नहीं है ICD खरीदने का, तो आप इसमें विंडोज़ और आप अपनी गेम भी रख सकते हैं, ये स्टोरेज के लिए भी यूज़ हो सकती है। तो नेक्स्ट पार्ट है जो कि ये हमारा ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है गैलेक्सी की तरफ से आने वाला 1650 सुपर। मतलब ये कोई भी PUBG GTA ये सब 1080p लेवल तक की गेमिंग आपको हाई या तो मीडियम में करवा ही देगा, अच्छे खासे 60+ FPS पे निकाल देगा। ये अच्छा है क्योंकि अभी बजट में रहते हुए 15,000 के करीब आ रहा है, तो अच्छी बात है। ये RX 570 को जो है उसके ऊपर जाएगा अब है, तो मेरे हिसाब से ये लेना बेहतर है, यही चॉइस अच्छी है। ज़्यादा इन्वेस्ट करके इसमें थोड़ा सा इन्वेस्ट ज़्यादा करके 2-3 हज़ार रुपये और ये ले लीजिए, क्योंकि थोड़ा फ्यूचर प्रूफ भी है। और हम नेक्स्ट जो है वो है हमारा पावर सप्लाई हम यूज़ करने वाले हैं। सप्लाई है 500 वोल्ट का है, जो कि एड्रेस की तरफ से आने वाला है। मतलब ये ग्राफिक कार्ड को अलग से स्लॉट होता है, तो पावर सप्लाई ये ज़्यादा पावर सप्लाई आपको दे देता है स्लॉट में भी, तो अच्छा है। और इसमें शायद 4 SATA पोर्ट आते हैं, क्योंकि आपको SSD लगाना है, दूसरी कोई हार्ड डिस्क है और DVD भी चलानी है, तो इसमें पोर्ट आता है। तो अच्छी बात है ये, और अच्छा है। बजट में रहते हैं 2200 के करीब आ जाएगा, 2200, तो अच्छा है बजट के हिसाब से। हम अब हमारा नेक्स्ट पार्ट है जो कि है कैबिनेट, हम लेने वाले हैं कि चिप्रोनिक्स की तरफ से आने वाला करीब 2800 या 2800 के करीब आएगा। तो ये 8 GB है कैबिनेट,
और मतलब कि जिसको RGB लुक चाहिए गेमिंग के लिए उसमें अच्छा है, क्योंकि आगे फ्रंट में RGB की वो लाइनें दी हुई है। क्योंकि मैं एनटेक का लेने वाला था, एनटेक एंटी-स्कोर, वो अभी अवेलेबल नहीं है अमेजोन पे, तो ये वाला मैंने दे दिया है। और सारे इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और मेरे वो आगे के वीडियो है जो कि मैंने PC बिल्ड रिलेटेड बनाया है, तो उसकी लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूँगा, तो वहाँ जाकर आप आगे के वीडियो चेक कर सकते हो। AMD के साथ जो PC बिल्ड बनाया वो भी आप देख सकते हो तो ऊपर आई बटन में। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे आने वाली वीडियो के लिए आपको बेल नोटिफिकेशन मिलती रहे। और ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू।